बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। एक न्यू वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं एक न्यू सिरप आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ जिसका नाम है हाइड्रोलिन जी। हाइड्रोलिन जी किन बीमारियाँ किन कंडीशन में दी जाती है, सबसे पहले शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाइड्रोलिन जी में मौजूद कंपोनेंट का नाम है गुआफेसिलिन। गुआफेसिलिन आपके पास एक एक्सपोनियंट कंपोनेंट है जो कि ब्रोंकोडायलेटर है। आपके मौजूद हवा की नाली में बलगम की मिकदार को कम करने के लिए गुआफेसिलिन साड यानी हाइड्रोलिन जी सिरप इस्तेमाल किया जाता है। हवा के नाले में मौजूद और चेस्ट में जो इन्फेक्शन बलगम की वजह से आपको जो तकलीफ़ होती है तो उसको राहत फराहम करने के लिए हाइड्रोलिन जी सिरप दी जाती है। इसके अलावा ये चेस्ट पेन या चेस्ट इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए भी दी जाती है। गले में मौजूद बलगम को ख़त्म करने के लिए दी जाती है और जिससे पेशेंट राहत फराहम करते हैं। इसके अलावा ये हवा की नाली में सोजिश को कम करने के लिए भी दी जाती है। इसके अलावा ये जो कफ स्मोक कफ है उसमें भी ये दी जाती है। इसके अलावा ये अमल तनफ़्फ़ुस जैसे रिस्पिरेटरी डिसऑर्डर उसमें भी दी जाती है, अस्थमा वगैरह के लिए। अगर हम इसकी मुज़र असरात की बात करें तो इसमें डेज़ीनेस हो सकता है, वोमिटिंग हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, इससे नींद आ सकता है, सर वगैरह में दर्द हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है। अगर हम इसकी डोज की बात करें तो 12 साल से लेकर 6 साल से लेकर 12 साल की उम्र के बच्चों के लिए एक चम्मच दिन में 4 मरतबा। अगर हम एडल्ट की बात करें तो 2 चम्मच दिन में 4 मरतबा। शुक्रिया।